So students, it is said practice before you preach. So I have downloaded my copy of the curriculum and now it is your turn, okay? After this class, you should see if you already have, it's very good. And if you don't, then please get your hard copy. So if we have a look over this, there are total 16 chapters. So there are total 16 chapters in your chemistry. And the chemistry, it has three branches. So there are three branches of chemistry are physical chemistry, inorganic chemistry, and organic chemistry. Okay. So the physical chemistry, the weightage for physical chemistry is 23 marks. Inorganic chemistry is of 19 marks, and organic chemistry is of 28 marks, total 70 marks theory portion. And even the time duration for each chapter is also given, like 10 periods for the first chapter, 10 periods, I think roughly 5 hours or so. If we see if the teaching period for a teaching time in each period is 30 minutes, then I think 5 hour or so for one chapter. So this is just a rough idea, okay? So one thing more I want to tell you is that whenever you start preparing for something, for any subject, you should see which chapters they are of one type, like they are related. Now, here in chemistry, there are sections. So it is better if you want to start organic, then you complete the organic portion first because these chapters, they are interrelated. If you see the syllabus, haloalkanes, haloarenes, in 11th standard, you have studied about alkanes, alkenes, alkynes. Okay. On the basis of those chapters which you have studied in class 11th, these are also related, like haloalkanes, haloarenes, they are based on alkanes, okay, and alkenes. So even alcohols, aldehydes, amines, these are all related. So it is better you complete this portion first, then you go to inorganic and inorganic portion like P block and D block. P block you have already studied in class 11th. Okay, out of the six, I think so, three blocks you have studied, three groups you have studied, and so remaining three of P block you will study in class 12th. Then D and F block, they are ऑल रिलेटेड, सब एक दूसरे से मिलता जुलता है. इसमें ज़्यादा फिर अगर आपको पता है कि आपने 11th में जो पढ़ा है वो चीज़ें आपको समझ आई हैं, तो यहाँ पे बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होगा, ठीक है. और ये जो जनरल प्रिंसिपल्स एंड प्रोसेसेस ऑफ आइसोलेशन ऑफ एलिमेंट्स हैं, ये मेटलर्जी का चैप्टर है. और ये चैप्टर जो है ये तो आपने 10th में भी पढ़ा हुआ है, 8th में भी था. तो मीन्स उसका आपको बेस जो है वो क्लियर है आपका, तो इस पर भी ज़्यादा मुश्किल नहीं आएगी. बहुत सारे नाम जो हैं फेमिलियर होंगे जब आप पढ़ोगे. और कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स थोड़ा सा नया है, लेकिन अगर आपको पी डी एफ ब्लॉक के बारे में अच्छे से समझ आ चुकी है, तो ये चैप्टर भी इजी हो जाएगा. ओके. सो वो चीज़ मैं आपको बोलना चाह रही थी कि एक सेक्शन जो है उस पर फोकस करिए और उसी को कंप्लीट करिए, फिर दूसरा. इट इज़ जस्ट अ सजेशन, मे बी आपको ना भी ठीक लगे, लेकिन मेरी ये राय है कि आप लोग एक पोर्शन वाइज जो है वो आप प्रेपरेशन करिए. ओके. सो द फर्स्ट पोर्शन पार्ट ऑफ योर केमिस्ट्री बुक इज फिजिकल केमिस्ट्री, एंड द फर्स्ट चैप्टर ऑफ फिजिकल केमिस्ट्री इज सॉलिड स्टेट. ओके. सो नाउ वी शुड सी वॉट ऑल वी हैव टू स्टडी इन सॉलिड स्टेट. सो दिस इज सॉलिड स्टेट यूनिट वन, क्लासिफिकेशन ऑफ सॉलिड्स बेस्ड ऑन डिफरेंट बाइंडिंग फोर्सेज. अब आपने ये सब चीज़ें भी लोअर क्लासेस में पढ़ी हुई हैं, हम थोड़ा सा उसको रिकॉल करेंगे. अभी हम डिस्कस करेंगे मॉलिकुलर, आयनिक, कोवलेंट एंड मेटेलिक सॉलिड्स, एमोफस एंड क्रिस्टलाइन सॉलिड्स. ये सब चीज़ें आपको पता होगा, थोड़ा थोड़ा सबके बारे में पता होगा, क्योंकि लोअर क्लासेस में आप पढ़ के आए हैं. ये कंसेप्ट जो है अब 12th में जो नया है आपके लिए, वो होगा यूनिट सेल इन टू डिमेंशनल एंड थ्री डिमेंशनल लैटिसेस, कैलकुलेशन ऑफ डेंसिटी ऑफ यूनिट सेल, पैकिंग इन सॉलिड्स, पैकिंग एफिशिएंसी, वॉइड्स, नंबर ऑफ एटम्स पर यूनिट सेल इन अ क्यूब, क्यूबिक यूनिट सेल, पॉइंट डिफेक्ट्स. ये डिफेक्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट पोर्शन है, पार्ट है इस चैप्टर का एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से. तो
ये आपको अच्छे से करना है, इलेक्ट्रिकल एंड मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज। ये जो थोड़ा सा ये सेक्शन है ये नया है और आपको समझना है अच्छे से, इसमें न्यूमेरिकल्स भी आते हैं यूनिट सेल वाले पोर्शन में से। बैंड थ्योरी ऑफ मेटल्स, कंडक्टर्स, सेमीकंडक्टर्स एंड इंसुलेटर्स, ये भी आपको इन टर्म्स के बारे में आप पहले से जानते हैं, लेकिन अभी आप जो NNP टाइप ऑफ सेमीकंडक्टर्स हैं वो आप अभी इसमें पढ़ेंगे, जो एक नई चीज़ होगी आपके लिए। तो जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि एक होमवर्क करके रखना है, तो जैसे अभी हम सॉलिड चैप्टर की बात कर रहे हैं, तो अब आपको लग रहा होगा कि सॉलिड्स के बारे में हमें मालूम है, थोड़ा मालूम है, कुछ चीज़ें नई हैं, तो वो सब चीज़ें आपको आपकी जानकारी में होनी चाहिए। सो लेट्स स्टार्ट। फर्स्ट विल स्टार्ट विद वॉट वी नो, ओके, जो नॉलेज हमारे पास ऑलरेडी है हम उससे बात करेंगे। वेन वी कम टू क्लास सिक्स आफ्टर प्राइमरी सेक्शन, आप साइंस एक सब्जेक्ट है, आप वो समझने लगते हैं, एक इंडिपेंडेंट सब्जेक्ट, पहले आप EVS पढ़ रहे होते हैं तो इतना नहीं मालूम होता, लेकिन साइंस जब आपको समझ आने लगती है कि एक वो अलग से सब्जेक्ट है, तो सबसे पहले जहाँ तक मुझे याद है आप हर क्लास में पढ़ते आ रहे हैं, आपको सबसे पहले मैटर के बारे में पढ़ाया जाता है। वॉट इज़ मैटर, जैसे मैंने बोला वॉट इज़ मैटर, मुझे मालूम है सबके दिमाग में एक डेफिनेशन आई होगी, वो हमको भूलती नहीं है। एनीथिंग विच हैज़ मास एंड ऑक्यूपाई स्पेस, एनीथिंग विच हैज़ मास एंड विच ऑक्यूपाइज स्पेस इज कॉल्ड मैटर। तो ये डेफिनेशन हमें बहुत अच्छे से लोअर क्लासेस में हमें एक इसका पूरा याद रहती है, कभी भूलती नहीं है, और जब भी आती है एग्ज़ाम में तो हम खुश हो जाते हैं, ठीक है। और अब इससे भी और फेमिलियर चीज़ है कि व्हाट आर थ्री स्टेट्स ऑफ मैटर, थ्री स्टेट्स ऑफ मैटर, तो एकदम ये सबको पता है कि व्हाट आर थ्री स्टेट्स ऑफ मैटर, सॉलिड्स, लिक्विड्स एंड गैसेस। आई एम श्योर ये सब चीज़ें आपको बहुत अच्छे से पता है। और एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है और जब एग्ज़ाम में आता है हम बहुत खुश हो जाते हैं, 2-3 मार्क्स का होगा और हम फटाफट उसको आंसर करने के लिए तैयार होते हैं, वॉट इज़ द डिफरेंस बिटवीन दीज थ्री स्टेट्स ऑफ मैटर, वॉट आर द डिफरेंसेज बिटवीन दैम, तो हमें बहुत अच्छा लगता है ये आंसर करना। हम फटाफट ऐसे कॉलम बनाते हैं तीन और लिखते हैं सॉलिड्स, लिक्विड, गैसेस, और पॉइंट वाइज उनको डिफरेंसेस लिखना शुरू करते हैं। तो क्या जरूर अभी हमें ज़रूरत है उनको रिकॉल करने की? हाँ है, डेफिनेटली है। तो क्योंकि अभी जो हम पढ़ेंगे उसमें ये जो डिफरेंसेस हैं उनके बारे में भी हम जानेंगे। तो सॉलिड्स का जब हम सॉलिड्स की बात करते हैं तो सॉलिड्स में क्या होता है, हम ऐसा डायग्राम बनाते हैं ना जब सॉलिड्स के बारे में हमें बनाना होता है, ऐसा ही कुछ होता है ना। और लिक्विड्स में कैसा होता है, ये थोड़ा सा दूर दूर बनाते हैं, ऐसे ही बनाते थे ना छोटी क्लासेस में। और गैसेस में ऐसे हो जाता है, तो कुछ नया नहीं है। तो क्या वजह है, ये क्या है, ये जो है ये क्या है, इनको मॉलिक्यूल्स भी नहीं कहना है, एटम्स भी नहीं कहना है, आयंस भी नहीं कहना है, इनको पार्टिकल्स कहना है, ठीक है। बिकॉज ये कुछ भी हो सकते हैं, पार्टिकल्स हैं ये, जो पार्टिकल्स हैं वो एक जनरल टर्म है, और वो मॉलिक्यूल्स भी हो सकते हैं, आयंस भी हो सकते हैं, एटम्स भी हो सकते हैं, मेटल एटम्स भी हो सकते हैं, तो यू विल यूज़ द टर्म पार्टिकल्स। सो द पार्टिकल्स इन सॉलिड्स दे आर क्लोजली पैक्ड, देख रहे हैं ना, क्लोजली पैक्ड मतलब एक के साथ लगे हुए हैं, बहुत कम बीच में गैप है। और लिक्विड्स में द पार्टिकल्स दे आर फार अपार्ट इन कंपेरिजन टू सॉलिड्स, और लिक्विड्स में बहुत दूर है, ठीक है। और ये पास पास क्यों है, क्योंकि इनमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा है, ठीक है। सो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो है वो सॉलिड्स में बहुत ज़्यादा होता है। इवन ये तो एक लाइफ का लेसन है हमारे लिए भी, जिस फैमिली में, फैमिली मेम्बर्स में एक लगाव होगा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा, तभी उनमें बॉन्ड होगा और तभी वो पास पास रहेंगे, एक साथ रहेंगे। जैसे वो बॉन्ड टूटता है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होता है, तो वो फैमिलीज बिखरने लगती हैं। और अगर वो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिल्कुल ख़त्म हो जाए, बॉन्ड बिल्कुल ख़त्म हो जाए, तो फिर किसी से कोई मतलब नहीं, सब इंडिपेंडेंटली निकल जाते हैं, ठीक है। तो ये एक लाइफ का लेसन है जो हमें सॉलिड्स सिखाते हैं कि हमें
हम आपस में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा तभी हम एक साथ रह पाएंगे, ठीक है। सो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और अरेंजमेंट ऑफ द पार्टिकल्स, सो ये दो चीज़ें हम ना तो अभी लिक्विड्स के बारे में पढ़ेंगे ना हम गैसेस के बारे में पढ़ेंगे, हम केवल किसके बारे में पढ़ेंगे, सॉलिड्स के बारे में। और सॉलिड्स के बारे में पढ़ने के लिए हमें दो चीज़ों का जो ध्यान रखना है, फोकस करना है इन दो चीज़ों पे, वो एक है फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और दूसरा है टाइप ऑफ पार्टिकल्स। और तीसरी चीज है अरेंजमेंट ऑफ पार्टिकल्स, अरेंजमेंट ऑफ पार्टिकल्स कि ये जो पार्टिकल्स हैं वो किस तरीके से अरेंज्ड हैं किसी भी पर्टिकुलर सॉलिड में, ठीक है। तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कौन सा है, कौन कौन से पार्टिकल्स हैं और वो पार्टिकल्स आपस में कैसे लिंक्ड हैं, कैसे जुड़े हुए हैं, कैसे अरेंज्ड हैं, सो ये सब चीज़ों के बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे। ओके, सो अभी तक जो हमने पढ़ा वो एक बेसिक आइडिया बेसिक था इस टॉपिक का, और आप सबको इन चीज़ों के बारे में पहले से भी नॉलेज है, सॉलिड्स मैटर ये सब चीज़ें आप जानते हैं। ओके, सो नाउ विल प्रोसीड विद द नेक्स्ट पोर्शन।